गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज है 24 सितंबर और आप देख रहे हैं जीके के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। देखिए फ्रेंड्स, ये जो क्वेश्चन है वो हिस्ट्री के हैं और डेली ये आपके लिए अपलोड होंगे। आप मॉर्निंग में उठ के इनको ज़रूर देख सकते हैं और ये सिर्फ ओनली 5 क्वेश्चन होंगे जो आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे और आपकी आने वाली परीक्षाओं जैसे रेलवे हुआ, आरआरबी, एनटीपीसी, ग्रुप डी, एसएससी सीजीएल, एसएससी एमटीएस, एसएससी 10+2, जितने भी आल कॉम्पिटेटिव एग्जाम है ना, सभी में ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आने वाली परीक्षाओं में आप देख सकते हैं, तो प्लीज़ इनको ध्यान से समझिएगा। देखिए हमारा क्वेश्चन है, किसके शासनकाल में रेल और तार सेवा प्रारंभ हुई है। ये आरआरबी के क्वेश्चन है फ्रेंड्स। देखिए बताइए, ऑप्शन ए लॉर्ड कैनिंग, ऑप्शन बी लॉर्ड रिपन, ऑप्शन सी लॉर्ड डलहौजी, ऑप्शन डी लॉर्ड मिंटो। आपको उत्तर मालूम है तो ठीक है, नहीं मालूम है तो मैं आपको बता देता हूँ। इसका उत्तर होगा ऑप्शन सी लॉर्ड डलहौजी। देखिए फ्रेंड्स, ये हैं डलहौजी, आप पिक में देख रहे हैं, ये डलहौजी हैं। लॉर्ड डलहौजी जो भारत में ब्रिटिश राज का गवर्नर जनरल था और उसका प्रशासन चलाने का तरीका जो था वो साम्राज्यवाद से प्रेरित था। इनके अगर सुधार की बात करें तो इन्होंने भारत में अनेक सुधार किए हैं, जैसे सामाजिक सुधार, व्यावसायिक सुधार, सिंचाई सुधार, सार्वजनिक निर्माण कार्य, शिक्षा संबंधी सुधार, रेल और तार डाकघर भी स्थापना इन्होंने ही करवाई थी। भारत के पहले 3 जो विश्वविद्यालय थे वो इन्होंने ही शुरू करवाए थे। ओके फ्रेंड्स, इतने सारे फैक्ट्स मैंने आपको बता दिए लॉर्ड डलहौजी के बारे में, तो इतने सारे फैक्ट्स आपको याद रखने चाहिए। चलिए देखते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम किस वर्ष में हुआ था। देखिए फ्रेंड्स, ये ऑप्शन हमारे जो दिए गए हैं ये हिंदी में टाइप हो गए हैं। ऑप्शन ए 1856, ऑप्शन बी 1857, ऑप्शन बी 1858, ऑप्शन डी 1859। कोई बात नहीं फ्रेंड्स, मैंने आपको हिंदी में बता दिए हैं तो आप इनको समझ लीजिएगा। देखिए इसका ऑप्शन जो होगा वो होगा ऑप्शन बी सही होगा। और 1857 में ये स्वतंत्रता संग्राम जिस वर्ष में हुआ था, प्रथम स्वतंत्रता संग्राम वह हुआ था 1857 ईस्वी में। ओके फ्रेंड्स, यानी कि हमारा इसका ऑप्शन सी सही होगा। चलिए देखते हैं हम अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। किसके विरुद्ध प्रदर्शन के दौरान लाला लाजपत राय को घातक चोटें लगीं। देखिए फ्रेंड्स, ये टेट 2014 का क्वेश्चन आया हुआ, ये बहुत अच्छे क्वेश्चन है। देखिए फ्रेंड्स, सही से ध्यान से समझिएगा। देखिए इसका ऑप्शन है, ऑप्शन ए क्रिप्स मिशन, ऑप्शन बी साइमन कमीशन, ऑप्शन सी जलियांवाला बाग नरसंहार, ऑप्शन डी रॉलेट एक्ट। मतलब जो लाला लाजपत राय जी थे उन्होंने किसके विरुद्ध में, इन चारों ऑप्शन में से किसके विरुद्ध में प्रदर्शन किया था। तो इसका उत्तर होगा सही साइमन कमीशन। ऑप्शन बी इसका सही होगा, यानी कि साइमन कमीशन। देखिए फ्रेंड्स, लाला लाजपत राय जी ने साइमन कमीशन के विरुद्ध में एक प्रदर्शन के दौरान इन्होंने हिस्सा लिया था, जिसमें ये लाठीचार्ज हुई थी और लाला लाजपत राय जी को बहुत गहरी चोटें लगी थी, जिससे अंत में उनकी मृत्यु हो गई थी। ओके फ्रेंड्स, देखिए लाला लाजपत राय जी जो थे यह एक स्वतंत्रता सेनानी थे। इन्होंने पंजाब केसरी, मतलब इनको पंजाब केसरी के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने पीएनबी बैंक और लक्ष्मी बीमा कंपनी की भी स्थापना की है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के गर्म दल के 3 प्रमुख नेताओं में से लाल बाल पाल में से एक थे। फ्रेंड्स, आपको लाल बाल पाल में से इसका अर्थ पता है? लाल बाल पाल क्या है? ये लाल मतलब है लाला लाजपत राय, बाल में से बाल गंगाधर तिलक और पाल में से बिपिन चंद्र पाल। ओके फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अब अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है, भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन की योजना के तहत हुआ था। मतलब किस योजना के तहत, ये 4 ऑप्शन है, इसमें किस योजना के तहत भारत एवं पाकिस्तान का विभाजन हुआ था। ऑप्शन ए माउंट बैटन, ऑप्शन सी क्रिप्स योजना, ऑप्शन डी सी चैम्सफोर्ड योजना, ऑप्शन डी बेबल योजना। देखिए इसका उत्तर होगा दोस्तों, मैं आपको बता दूं, ऑप्शन ए माउंट बैटन योजना। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए देखते हैं अपना नेक्स्ट क्वेश्चन। अब देखिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अफ्रीका से लौटने पर गांधी जी ने प्रथम सत्याग्रह इनमें से कौन सा चलाया था। ऑप्शन ए चौरी चौरा, ऑप्शन बी डांडी, ऑप्शन सी चंपारण, ऑप्शन डी बारदौली। देखिए फ्रेंड्स, इसका उत्तर मैं आपको बता दूं, इसका उत्तर होगा चंपारण, सी चंपारण। यानी दक्षिण अफ्रीका से जब लौटकर गांधी जी वापस आए थे तो इन्होंने सबसे पहले जो सत्याग्रह था वह चंपारण का ही चलाया था। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि चंपारण। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को क्वेश्चन की ज़्यादा डिटेल में जानकारी चाहिए तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करके मुझको बताया करिए कि आपको क्या जानकारी चाहिए, तो मैं उस टॉपिक पर वीडियो बना सकूं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। ठीक है फ्रेंड्स, थैंक यू। आज के लिए बस इतना ही।